तो गाइज वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। और आज मैं बहुत ही ज्यादा खुश हूँ और इसके पीछे रीजन ये है कि इस गेमिंग कीबोर्ड को मतलब मैं बहुत दिनों से ये मेरे रेडार में था और फाइनली मैंने इसको परचेज कर लिया है। और ये है गेम दियास का हर्मीज M5। मैं बहुत ही ज्यादा खुश हूँ। मुझे तो इंट्रो का भी मतलब क्या बताऊँ, मैं बहुत ज्यादा वो हो रहा है, कैंची लेके रेडी हूँ। चलिए आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक और वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। इसकी अनबॉक्सिंग तो बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि इन्होंने क्या पैकेजिंग करी है। इसकी पैकेजिंग मतलब आप समझ रहे हैं, इसकी पैकेजिंग किसने करी है भाई। मतलब बेचारे को लग रहा है कि उसका कोई सामान वामान किसी ने चोरी कर लिया था इधर। हाँ हाँ हाँ, ये आप लोगों को फास्ट फॉरवर्ड दिखेगा। काफी मेहनत के बाद फाइनली हमारे पास आ गया है हमारा कीबोर्ड। फाइनली गेम दियास हर्मीज M5 आपको दिख रहा है क्या। तो इसके बॉक्स पे जो चीजें हैं उसके बारे में अच्छा, तो एक चीज आप ध्यान दीजिए, ये जो है ये RGB नहीं है, ये सिर्फ व्हाइट एंड ब्लू कॉम्बिनेशन है। लाइट्स बैकलाइट्स हैं बट ये आइस ब्लू बैकलाइट है। आइस ब्लू मतलब ब्लू ही होगा, ब्लू है पानी पानी, तो ये ब्लू है पानी वाला सीन है। और क्या क्या है इसमें देखिए, आपके पास 6 लाइटिंग इफेक्ट है। RGB ना होने के बावजूद ब्लू कलर में ही 6 टाइप्स की लाइटिंग इफेक्ट है। उसके बाद N की रोल ओवर है। N की रोल ओवर शायद कुछ है जो अभी तक मेरे को आइडिया नहीं है इसके बाद। ब्लू LED स्टाइल बताया ना आपको, व्हाइट और ब्लू वाला कॉम्बिनेशन है, मजा आ जाएगा। यूनिक कॉन्टूर की कैप्स, स्विच पुलर, तो जो भी है डुअल कलर की कैप, प्रोग्रामेबल लाइटिंग इफेक्ट, एल्यूमिनियम टेक्सचर बेजल। मतलब आप इसके फोटो को देखिए कितना सेक्सी लग रहा है ये। इसके पीछे क्या क्या है, इसके पीछे वही है, कहाँ से आया है, क्या है, कौन, कहाँ से आया मैं हूँ कौन, यही वाली चीजें हैं। कहाँ बना हूं मैं, कहाँ से चल के तुम्हारे पास आया हूं मैं। चलिए इसको भी ओपन करके आपको इसका हम बताते हैं। कहाँ से आया मैं हूँ कौन। पहले आप ही देखिएगा, ये है हमारे पास गेम दियास हर्मीज M5। महंगी पैकेजिंग है भाई। डब्बे में क्या क्या है, डब्बे के अंदर एक ही चीज है, वो ये है की कैप्स निकालने के लिए, की पुलर स्विच। अरे वाह, है हमारा गेम दियास हर्मीज M5। इसका एक ये है कि इसका केबल लेंथ जो है ना वो मतलब ज्यादा बड़ा नहीं है, जैसे बाकी सारे कीबोर्ड्स में होता है कि केबल लेंथ जो बड़ा होता है। तो गाइस देखिए, कीबोर्ड के जो मैकेनिकल स्विचेज होते हैं ना वो बहुत सारे टाइप्स के होते हैं। ग्रे स्विचेज होते हैं, ब्लू स्विचेज होते हैं, रेड स्विचेज होते हैं, पर्पल स्विचेज, बहुत सारे। तो चलिए आपको इसका साउंड कैसा फील देता है वो मैं आपको अभी टाइप करके दिखाता हूँ। तो गाइस आप सभी को मैं इस कीबोर्ड की खासियत बताता हूँ। अभी तो बहुत ही ज्यादा लाइटिंग है इसमें, हम शूट कर रहे हैं, नहीं तो आपको इसका RGB आपको मैं दिखाता। यहाँ पे एक चीज मैं हमेशा से वो करता हूँ कि ये लोग वो डालना भूल जाते हैं भाई। क्यों? हर बार कोई ना कोई मतलब 50% में यूजर मैनुअल ही नहीं होता। आज हमारे पास आपके सामने अनबॉक्सिंग किया, उसमें यूजर मैनुअल नहीं था। हाउ आर वी सपोज टू लर्न कि ये कैसे होगा। तो ये है FN की और पॉज से होता है क्या? नहीं, FN की F11 से होगा। हाँ, FN की और F11 से होगा।
आपके जो स्टाइल्स हैं वो चेंज हो जाएंगे। नहीं, FN की पॉज सही होगा। क्या हो रहा है ये? हेलो, अब इसका मुझे लग रहा है कि इसका वो चेक करना पड़ेगा इसके वेबसाइट पे जाके, और मैं आपको इसके वेबसाइट पे जाके इसको चेंज कैसे करना है। मे बी आपकी जो वो है आपका जो यूनिट आएगा उसमें कोई दिक्कत ना हो। ये चीज है कि इन्होंने प्लस और माइनस के लिए तो दिया हुआ है कि ब्राइटनेस कम और ज्यादा के लिए आप प्लस और माइनस का यूज कर सकते हैं इज इक्वल टू साइन के लिए, बट यहाँ पे इन्होंने जो दिया हुआ है कि हम टाइप कैसे चेंज करेंगे उसके लिए F7 है क्या? हाँ F7 है गाइस, सॉरी, उसके लिए F7 है क्या? नहीं, उसके लिए क्या है भाई? इन्होंने उसके लिए F11 ही दिया है। हाँ, उसके लिए F11 ही दिया है। हाँ, F11 ही है उसके लिए, FN प्लस F11 यही है। तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं अपना टाइप, और यहाँ से आप ये ब्राइटनेस कम और ज्यादा कर सकते हैं। इसकी आवाज जो है टाइपिंग के फील के बारे में बात कर रहे हैं, तो टाइपिंग का फील जो है ना मस्त है। मतलब आपको लगेगा मैंने ब्लू स्विचेस यूज किए हैं, मैंने ग्रे स्विचेस यूज किए हैं, तो ये उनसे कम नहीं है। 4000 के अंदर अंदर आपको वन ऑफ द बेस्ट कीबोर्ड्स मैं कहूंगा, क्योंकि मैं अभी तक 3 मैकेनिकल कीबोर्ड्स में यूज कर चुका हूँ, तो ये अभी तक का सबसे बेस्ट है। क्योंकि ये आपको जो मैंने अभी टाइप करके दिखाया, उसके अलावा भी मैंने अभी बीच में थोड़ा टाइपिंग वाइपिंग किया था, ताकि आपको मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूं। तो यही है ये। तो गाइस, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का ये वीडियो देखने के लिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो थम्स अप करें, अगर आपको ये वीडियो पसंद नहीं आया हो तो थम्स डाउन करें। अगर आपके कोई भी कमेंट्स हैं इस गेमिंग कीबोर्ड को लेके, तो आप हमें नीचे कमेंट करें उस चीज को लेके, और आपके कोई भी और भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट करें, और फिर हम आपको ये चीज का कोई भी क्वेश्चन होगा हम उसका जवाब देंगे आपको। और आप मेरा लाइव स्ट्रीम ज्वाइन कर सकते हैं, वो है चैनल का नाम गेमिंग दद्दू। वहां पे मैं यही कीबोर्ड मेरा डेली ड्राइवर रहेगा, रोज मैं इस कीबोर्ड को यूज करूंगा। तो आप गेमिंग दद्दू चैनल को चेकआउट करना ना भूलें, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ तक बने रहने के लिए। लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और आपसे मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।